Hi everyone, welcome to ACADS. So in this video we are going to learn Sustainable Development Goals or SDGs using numbers techniques. So I am assuming all of you must be subscribers of numbers techniques on our website acads.com. If you are not, so we'll be quickly revising the numbers techniques. So what number techniques exactly is? Let me change the color. Okay, so this is for the quick revision. So in numbers technique, we associate each number from 1 to 10 to begin with certain object. So how this helps, ki when we associate every number with an object, we can form an image or a visual imagery. So this helps us in making a good story. So we'll see through examples how we can do that. But just for the quick revision, 1 is sun because it rhymes with sun. 1 and sun. 2 is shoe. So this technique is based on rhyming technique. Okay, 1 is sun, 2 is shoe, 3 is tree. This is written wrong, it's tree. 4 is door, 5 is hive, 6 is strix, 7 is heaven, 8 is plate, 9 is wine, and 10 is hen. Again, this should be written as hen. Okay, this is the techniques based on rhyming. Another technique related to numbers is associating each number with certain letter from alphabet. Okay, so 0 is associated with S and Z, 1 is associated with T and D, 2 with N, M, 4 with R, M with L, and so on. So in numbers techniques, we have also explained how you can remember this. This is not arbitrary, and with techniques, you can easily remember it. Just to give you an example, suppose this is N. N mein two lines aati hain, like 1, 2. So this is related to 2. And M. M mein we have 3 lines. 1, 2, 3. So this is related to 3. So this is the whole crux of numbers techniques. Now we will come to the actual application of it for SDGs. So as you know, SDGs are 17 in number. And this is very important for prelims, mains, and even for interviews. So it is like new ABCD for UPSC. You can quote in almost every answer of mains prep. So if I have to say something which can be termed as the most important thing, then it is SDGs. So how you can remember it, we'll see it here. And we won't be using just one technique, we'll try to help you remember using multiple techniques, at least 2-3 techniques for each SDGs. So shuru karte hain. Starting with the first one, 1. So like 1, we have mentioned earlier ki 1 ka jo mnemonic hota hai, the object which is associated with 1 is sun. So how you can remember this is related to poverty? So suppose imagine a poor man, इस type का man आप ले लीजिए, he is sitting in sun. So सिर्फ poor ही होता है जिसको hard work करना होता है under the sun, otherwise जो भी rich हैं they sit comfortably in their air conditioned rooms. So इसलिए 1 से हो गया आपका poor. Okay, coming on to the second, 2. 2 is related to shoe. So अब शू है एंड हंगर है. सो व्हाट यू नीड टू विजुलाइज इज कि जैसे ये आपका खाना है, आई विल मेक इट सेपरेटली हियर. ये आपका खाना है, इसमें आप इमेजिन करिए कि एक शू है. सो जस्ट विजुलाइज दिस, क्योंकि विजुलाइजेशन से क्या होगा, इफ यू स्टार्ट विजुलाइजिंग ऑल दीज थिंग्स, इट विल हेल्प यू रिमेंबर. फ्रॉम एब्स्ट्रैक्ट से ये एक कॉन्क्रीट विजुअल इमेज बन रही है. सो दिस इज हाउ यू शुड बी लर्निंग थिंग्स. सो एक तो आपने शू खाना में है इस तरीके से इमेजिन कर लिया. सेकेंड थिंग दैट यू कैन डू इज think of 2 ki like if you need to achieve zero hunger, there should be at least 2 time ka khana, subah and sham. So this is how you can remember in another way ki how 2 is related to no hunger. Okay, coming on to the third one, good health and well-being. Ab iska hai tree, I'll remove this. So again we will try to use 2-3 techniques to associate 3 with your good health. The number one is कि जैसे tree है, tree gives you oxygen. And oxygen, as you all must be aware about this COVID crisis, this is the most valued thing as of now. Even countries like Saudi Arabia, US and other countries, they are helping India by importing oxygen. So oxygen is currently the most crucial element for good health and well-being of an individual or for the country. ठीक है, एक तो ये ट्री से आपने कर लिया, ट्री, ऑक्सीजन एंड हेल्थ. ठीक है, नंबर 2 आप कैसे लिंक कर सकते हैं, 3 इज
If you look at the health system of India, it is divided into three parts: primary, secondary, and tertiary. So primary में वही आते हैं कि like village का primary health center and all these things. Ultimately tertiary, इसमें aims like hospitals आते हैं. So ये भी three tier system है. So three is related to health. Okay. So now coming on to the fourth, education. इसमें what you can do is you can remember it like this कि four is door. So when you are getting educated, अपॉर्चुनिटीज ऑफ डोर्स ऑफ अपॉर्चुनिटीज आपके लिए खुल रही हैं, आपके लिए बहुत सारे दरवाजे खुल गए जैसे ही आपने एजुकेशन प्राप्त की. ओके, कमिंग ऑन टू द नेक्स्ट फाइव. सो फाइव में हाउ यू कैन रिमेंबर, एक तो फाइव से रिलेटेड जो ऑब्जेक्ट था एसोसिएटेड था वो था हाइव. हाइव क्या होता है, जो बीज होती हैं वहाँ पर वो रिसाइड करती हैं, एंड देयर इज अ पर्टिकुलर सिस्टम इन केस ऑफ बीज की जो उनका लीडर होता है, और इट्स प्राइमरीली डोमिनेटेड बाई क्वीन बी. सो क्वीन इज फीमेल. सो दिस शोज कि बीज की जो सोसाइटी है जो हाइव में रहती हैं, इट्स अ जेंडर इक्वल सोसाइटी. सो दैट्स हाउ यू कैन एसोसिएट फाइव, हाइव एंड अल्टीमेटली जेंडर इक्वलिटी. ठीक है, इक्वालिटी. अनदर वे दैट यू कैन रिमेंबर इज कि 5G याद कर लीजिए कि दिस इज द ट्रेंड ऑफ 5G. एवरीवन इज वर्किंग ऑन, एवरी टेलीकॉम कंपनी इज नाउ वर्किंग ऑन 5G, एंड जी से जेंडर इक्वलिटी. ओके, कमिंग ऑन टू द सिक्स्थ वन. अब सिक्स में दिस इज सिक्स. सिक्स इज नोन एज छ, दिस इज हाउ वी राइट छ इन हिंदी. सो वैन समथिंग इज छ इज इट साउंड्स लाइक छी छी. सो इफ समथिंग इज ऑफ छी, हाउ डू यू क्लीन इट, यू क्लीन इट यूजिंग वाटर. सो क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन रिलेटेड टू समथिंग विच इज नॉट सो क्लीन एंड विच इज छी. सो छी छ इज सिक्स. सो दैट्स हाउ यू कैन रिमेंबर इट. अनदर विजुअल इमेज दैट यू कैन की जस्ट इमेजिन अ बकेट और अ रिवर एंड देयर आर लॉक्स ऑफ वुड्स फ्लोइंग इन दिस रिवर और स्टिक्स आर फ्लोइंग इन दिस रिवर. ओके, सो ये वाला पार्ट हो गया. कमिंग ऑन टू द सेकेंड पार्ट, सेवन इज अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी. सो हेवन. सो इफ यू आर इन द दिल्ली एंड करंटली दिस समर में इलेक्ट्रिसिटी बिल इज वेरी हाई. सो वेन डू यू फील लाइक हेवन, कि जब आपका बिल जो है वो जीरो आता है, मतलब जब आपकी इलेक्ट्रिसिटी अफोर्डेबल हो जाती है, यू फील लाइक हेवन. सो दिस इज हाउ यू कैन रिमेंबर सेवन से हेवन. व्हेन डू यू फील लाइक हेवन, व्हेन द एनर्जी इज अफोर्डेबल. सो दिस इज द सेवन. कमिंग ऑन टू द एट. एट लुक्स लाइक इन्फिनिटी, एंड इन्फिनिटी ग्रोथ कब अच्छी फील होती है, व्हेन ग्रोथ इज इनफाइनाइट. सो दिस फील्स लाइक इन्फिनिटी, ग्रोथ इज रिलेटेड टू एट. कमिंग ऑन टू द नाइन. नाइन इज आई एन, दिस इज नाइन. वेट, लेट मी राइट इट डाउन. नाइन. ओके, एंड इसमें से इफ यू टेक द मिडिल पार्ट, दिस इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इंडस्ट्री, इनोवेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर. सो जब भी नाइन आएगा, नाइन से यू कैन विजुलाइज बीच का पार्ट है आई एन, एंड आई एन से इंडस्ट्री, इंफ्रा एंड इनोवेशन. ओके, कमिंग ऑन टू द टेन. सो ट्राई टू रिमेंबर फाइव वाला पार्ट क्या था. फाइव, फाइव से हाइव था, हाइव में जेंडर इक्वालिटी थी, या 5G, जी से भी जेंडर इक्वालिटी थी. सो फाइव इज इक्वालिटी, उसको आप डबल कर दीजिए 10. 10 इज ऑल्सो रिलेटेड टू इनइक्वालिटी. तो 5 में जेंडर आ जाता है, 10 इज अ बिगर नंबर. सो इसका जो एक एरिया ऑफ इंटरेस्ट है वो ब्रॉड हो जाता है. सो इट्स अबाउट रिड्यूसिंग इनइक्वालिटीज इन जनरल रादर देन जस्ट फोकसिंग ऑन द जेंडर वाला पार्ट. ओके, कमिंग ऑन टू द नेक्स्ट वन, सेकेंड 11. सो इफ यू लुक एट 11, ये सिटी टाइप लगता है, लाइक एक वन ये रहा, एक वन ये रहा. सो दिस इज बिल्डिंग. सो अगेन, इससे आपको याद रखना है कि 11 इज लाइक सिटीज, बिल्डिंग्स, सस्टेनेबल सिटीज एंड कम्युनिटीज. एंड अनदर, इफ यू यूज द लेटर वाला टेक्निक, सो 11 इज लाइक SS. ठीक है, सो SS इज अनिन लाइक द फर्स्ट टू लेटर्स ऑफ सस्टेनेबल. इससे भी आप याद कर सकते हैं. कमिंग ऑन टू द सेकेंड, नेक्स्ट वन, 12 आवर्स. 12 आवर्स आप क्या करते हैं, अगर आपको रिस्पॉन्सिबल कंजम्पशन करना है तो आपको 12 आवर कंजम्पशन नहीं करना चाहिए. सो दिस इज हाउ यू कैन रिमेंबर 12 इज रिलेटेड टू कंजम्पशन. ठीक है, कमिंग ऑन टू द 13. सो 13 इज अनलकी नंबर. सो करंटली वन ऑफ द बिगेस्ट थ्रेट ऑफ आवर प्लैनेट इज रिलेटेड टू क्लाइमेट चेंज. ओके, सो इसलिए फिर क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है. तो 13 इज अनलकी एंड इट इज रिलेटेड टू क्लाइमेट चेंज. ओके, सो लास्ट के अब जो 4 हैं ये हम एक साथ रखेंगे. जैसे ही 14 आता है, 14
एफ से फिश हो गया। ओके, सो हाउ डू यू ड्रॉ अ फिश? जैसे इसमें बना उसी तरीके से बना लीजिए, बट इन आर केस मेक अ प्रोमिनेंट लिप ऑल्सो। ठीक है, सो फिश एंड देन लिप। सो फिश तो 14 हो गया, अब बाकी लिप में क्या हो गया है? एल आई पी 15, 16 एंड 17। ओके, स्टार्टिंग विद द 15th, 15 इज लैंड, आई इज इंस्टीट्यूशन एंड पी इज पार्टनरशिप। ठीक है, सो लास्ट के 4 इज फिश लिप, लैंड, इंस्टीट्यूशन, पार्टनरशिप। सो आई होप कि ये सब आपको याद हो गया होगा। इफ यू आर हैविंग एनी कन्फ्यूजन इन केस ऑफ एनी ऑफ द एसटीजीज, यू कैन कॉमेंट अस सो दैट वी कैन एक्सप्लेन इट इन मोर डिटेल। सो अनदर टेक्निक ऑफ रिमेंबरिंग दीज थिंग इज ट्राइंग टू मेक अ स्टोरी, बट वाई वी हैव नॉट यूज दिस बिकॉज वी थिंक इट्स नॉट इफेक्टिव इन केस ऑफ द एसटीजीज। आपको रैंडम अगर कोई एसटीजी आ रहा है, सो इफ देयर इज अ क्वालिटी यू शुड बी एबल टू रिलेट इट टू एजुकेशन, एजुकेशन से डोर खुलते थे, सो इट्स 4। That's why we have tried linking each and every one STG to a number. So, जिससे आप mains में इसको easily use कर पाएं। So, suppose inequalities की बात आ रही है। So, gender equality, you can remember कि hive है, hive में gender equal society होती है। So, you can use it more directly. Cities है, तो cities में you can again relate कि there are buildings, buildings 11 type दिखती हैं। So, it's the STG number 11. That's why we have given you separately, separate tricks for each STGs. एंड इसलिए 2-3 टेक्निक्स भी दी गई हैं बिकॉज दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ यूपीएससी प्रेप। सो या दैट्स इट। सो इफ यू आर हैविंग एनी कन्फ्यूजन, एनी डाउट, यू कैन कॉमेंट अस एंड प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब, एंड ऑल्सो इन कॉमेंट्स यू कैन टेल अस इफ यू नीड एनी अदर टॉपिक दैट वी शुड बी मेकिंग निमोनिक्स एंड ट्रिक्स अपॉन।